मन कर रहा है कि एक कुम्भ लू घड़ा लू जी उसमें पानी भर के बीटल को स्नान कराऊ यहाँ पे शब्द करूं है जी पहले हमने जो ये अर्थ कर रहे हैं ना जी ये बड़े ऊपरी ऊपरी अर्थ कर रहे हैं हमने सरल अर्थ जी क्योंकि जितनी गहरी वाणी लिखी है अगर उतने गहरे अर्थ करेंगे समझ नहीं आएगी ना जी यहाँ पे उदक से अर्थ भी और लगेंगे जी और शब्द करूं जी खुद ही करना है ये चौथी अवस्था की बात चली जाएगी जी इसलिए थोड़े भारी अर्थ ही करेंगे पहले इसके जी वो कहते हैं आनी ले कुंभ जी के घड़ा लू जी और उसमें पानी भरू प्राई ले उदक जी बिठल को स्नान कराऊ जी बिठल को स्नान कराता हूँ जी जी बयालीस लाख जी जल में होते बीठल पहला क्या करूं काए करूं काए करूं काय काय वो तो कहते हैं बयालीस लाख जी जल में होते जी मसलन ये नहीं है कि बयालीस लाख है या नहीं है जी लेकिन वो तो मानते हैं ना जो बीठल की बीठल को स्नान करवाते हैं जी नाम जी ने स्नान नहीं करवाना है बिल्कुल वो तो टीचर नहीं होती है जी जी, जाक, जी वो कर रहे हैं स्नान करवाने वालों को जो करवाते हैं जी वो कहते हैं बयालीस लाख जीव है गंद बंद भी तो अंदर ही है बिल्कुल मछली कौन सा लाइटरिंग पेशाब पानी से बाहर करने जाती है जी बीच में नहीं करती है बिल्कुल तो फिर वो तो गंदगी तो बीच ही है जी अब वो बावन है तेईस है चौवालीस है इसका मसला नहीं है अगर हम इस चक्कर में पढ़ेंगे तो हमारा असल काम रह जाएगा बिल्कुल इस में पढ़ते वो लिया उन्होंने एक्सेप्ट कर ठीक है बयालीस लाख है लाख तो है ना तो उनका गंदगी बीच ही है जी फिर वही पानी तुम बीठले के तो ऊपर डाल दोगे जी फिर तुमने तो उसको अपवित्र कर दिया पहला फ्राई करो वो कहते हैं मैं तो पहला नहीं करूंगा पवित्र नहीं करूंगा इतना गंदा पानी ऊपर डाल के जी डाल के मैं पवित्र तो पवित्र क्यों करूं बिल्कुल अब जो प्रचार करते हैं जी कि कबीर जी कहते हैं कि तुम तीर्थों पे जाते हो वहाँ पे स्नान करके पवित्र होते मछली खाने से पवित्र हो जाओगे जी बाग तो कह रहे हैं वहाँ पे पानी है पवित्र है, है जी तो पानी के तो वो बंदा कह रहे हैं बिल्कुल ये बाते कहां की करते हैं कहाँ से सुन लेते हैं बकवास बाणियों भी लगे हुए फिर तो बिल्कुल बिल्कुल बगर तो तीर्थों के जाने काटते हैं जी जी वो कहते हैं बीटल पर अल्लाह सहाय करूँ वो कहते हैं मैं तो अल्लाह करने नहीं करूँगा बीटल को मैं देश नाम नहीं करूँगा जी यत्र जाऊं तत बीटल पहला महा आनंद करे सदकेला रहाओ यत्र जाऊं जी नाम सिर्फ कहते हैं जब पर जाऊल पहला जी बीठल को पहला करने में लगे हुए जब वही पानी मछली में बैठरी पेशाब बीच में कर रखा है बाल्टी भरते हो और बीठल के ऊपर डाल देते हो जी तो जहाँ कहीं भी चले जाओ बीटल को पहला करने में लगे हुए है बिल्कुल बिल्कुल जी महा आनंद जी करे महा आनंद करे जी एक तरफ तो कहते हो कि भी जो बीठल है जी वो महानंद करने वाला है जी हृदय को खिला देता है विकास करने वाला है जी और एक तरफ तुम ये काम किए जा रहे हो जी जो तत्व वस्तु है तत्वस्तु का स्नान पानी से होगा वहां तक तो पानी जाएगा ही नहीं बिल्कुल अगर हम तत्व हैं शरीर के अंदर पानी तो सिर्फ शरीर पे डाल सकते हैं हम बिल्कुल आत्मदत्त तो जाता नहीं है मन का स्नान तो होता नहीं पानी में जी इसीलिए कबीर जी जी। ने रखा है। जी। वो कहते हैं जल के मजन जय तो गित नित मेंढक जी। अगर तीर्थों पे नहाने से किसी की गति हो जाए जी तो मछलियाँ और मेंढक तो वही रहते हैं, उनकी गति क्यों नहीं होगी बिल्कुल सत्य ये बातें कहाँ छोड़ दी कबीर जी की जिसने अर्थ किए पे जाओ मछली मत खाओ जी अंदाजा बिल्कुल आखे घुटनों में है क्या ऐसा ही है लोगों को मूर्ख बनाना है बस जी वो कहते हैं तुम ये भी कहते हैं तो कि उसके घर में सदा ही वो आनंद करने वाला है जी और केले करता है जी फिर उसका स्नान पानी से होगा पानी से हो तो होगा नहीं बस जड़ वस्तु का स्नान हो सकता है शरीर का जड़ वस्तु का मूर्ति का हो सकता है मूर्ति में नहीं है वो जी जी शरीर का स्नान पानी से हो सकता है आत्मा का नहीं हो सकता मन का नहीं हो सकता बिल्कुल दोनों बोले जाते हो किए भी जाते वो भी कहते रहते हो वो सदा आनंद करने वाला है खेलने करने वाला है जी। ये भी किए जा रहे हो तो एक काम छोड़ दो ना बिल्कुल बिल्कुल जी अनिले फूल परोले माला ठाकुर की हो पूज करूं आ, वो कहते हैं चलो ये तो बात छोड़ो जल की जी आनी फूल जी ऐसा करता हूँ फूल ले लेता हूँ जी ले माला जी उसकी एक माला परो लेता हूँ जी ठाकुर की हो पूज करूं जी उससे ठाकुर की पूजा कर देता हूँ जी जी पहले बास लही है पवर बीटल पहला का एक करूं। जी वो कहते हैं पहले वास खुशबू जी वासना जी सुगंधी जी वो कब तो रहने ले ली पहले जी घबरा तो एक काले रंग का है जी जी वो आके उस पर बैठ गया हाँ फूलों में मंडराता रहता है वो मंडराता रहता है उसने जूठा कर दिया वो जी फूल भी जूठे हैं जी भीतर पहला का फूल भी नहीं चढ़ा सकते इसको चढ़ाने से भी हो जाएगा पवित्र हो जायेगा असल में उन्होंने करनी नहीं है मुक्ति जी जी ये ऐसा काम करने वाले को टिक्चर कर रहे हैं टिक्चर मजाक जी कहते है हाँ। फूल चढ़ा रहे हो फूल तो कहते हो आ, ये झूठा है जी ये सूचा है जी नहा के जा करेंगे जी तो ये चीज कहा तो सारी चीजें झूठी हैं जल तो जूठा है पहले ही जी जो पहले झूठा है तुम सूचे से हो जाओगे बिल्कुल तो ये तुम्हारा बहम है झूठ कूट नहीं होती है जी जो हाथ धोने की बात है वो ऐसा है कि बैक्टीरिया होते हैं कुछ हाथों में जी जो हम हाथ धोते हैं ना जी जी वो साफ सफाई का विषय है सूझ झूठ का नहीं है जी कुछ बैक्टीरिया आते हैं साबुन से धो लेते हैं हम उसे जी जब किसी को कोई बीमारी हो डॉक्टर कह है देते हैं भाई इससे थोड़ा दूर रहना वरना तुम्हें भी ये बीमारी लग सकती है थोड़े दिन के लिए परहेज करना बिल्कुल होता है ना बिल्कुल बिल्कुल तो वो सूच या झूठ का नहीं है जी वो सेफ्टी का है जी दूर रहने से बीमारी से दूर रह सकते हो बच सकते हो जी वो ऐसा होता है इससे सूच का या झूठ का कोई मसला नहीं होता जी सूझ जोड़ तो खत्म की दी दसम पाशाह ने तो जी जी वो बात काट रहे हैं कि फूल भी जूठे हैं अभी इससे भी मैं ये चढ़ा के भी अपवित्र नहीं करूंगा इसको जी अनिले दूध ठाकुर को वेद वेद करूं जी आनीले दूध खीरन ठाकुर को नवेद करूं, करूं।, जी।, को करूं। जी वो कहते हैं ऐसा करता हूं दूध ले लेता हूं जी रिदा ही ले जी गर्म कर बना तो लेता हूँ जी रिदा ही लगने रजा लो जी पंजाबी तो मेरे जहाँ लो रिजना कर जी जी वो कहते हैं रिदाई में पकने के लिए रख देता हूँ जी खीर ठाकुर को नवेद करूँ जी ठाकुर की पूजा कर देता हूँ उसको खाने के लिए दे देता हूँ जी जी पहले दूध बिटा रहे बीटल पहला काय करूँ पहले दूध जो है वो बछड़े ने पिया जब जी थबाया जी वो तो जब एक दूध तो सारे अंदर तक लगा ही तो हो गया बिल्कुल ये भी झूठा है ये भी नहीं दे सकते ठाकुर को जी ठाकुर पहला कर का ठाकुर तो को ये चढ़ा के दूध में पहला नहीं करूंगा पवित्र तो नहीं करूंगा जी, जी इबे अब, अब जी एक, एक सेकेंड जी अब कहानी ये है जी कि नाम नामदेव जी ने जाके पत्थर को दूध पिलाया जी ये पंक्ति कहा गई ये क्यों नहीं पढ़ा उन्होंने जी जी ये तो मना कर रहे हैं कहते हैं दूध झूठा मैं ठाकुर को क्यों लू जी अब वाणी झूठी है या कहानी झूठी है कहानी झूठी है तो पकड़ेगा कौन है? ये फिर कौन हुए जी ये चोर है गुरबानी के जरिए चोर सन्न पे पकड़ने हैं कि ये है, देखो भाई तुम्हारे घर चोरी हो रही है कौन कर रहा है इनको पहचानो जी जी जिन्होंने ये कहानियां है, बनाई है, चोर है आराम खो रहे ये बिल्कुल सत पकड़ो इनको समझो इनकी चोरिया समझो गुरबानी बता ही सकती है हम बता ही सकते हैं जी वरना कोई एक्शन लेंगे ना फिर आप लोग कहोगे जी ये देखो जबरदस्ती कर रही है दोबारा सिख औरजेब पैदा हो गए जी जी इनको देखो समझो औरंगजेब है कौन ये तुम्हारे औरंगजेब जो कभी वालों की जुबान काट देते थे राम कहने से जो सत्य बताता था ये है राम कहना जी कान में सिक्का डाल देते थे जी इनको पकड़ो समझो बिल्कुल जी इबे बीठल उबे बीठल बीठल, बीठल बिन संसार नहीं जी इबे बीठल वो कहते हैं यहाँ भी बिठल है जी वहाँ भी बीटल है जी लोक और प्रलोक की बात है जी बीटल होता है यहाँ पे हुक्म जी बीटल बिना संसार नहीं जी जमन मरना हुक्म है हुक्म है जी हुक्म से है देखो जोत है जी जोत हमेशा ही रहती है बिल्कुल जोत जन्म की मरती नहीं है हुक्म पैदा होता है जी जोत है जोत ने जोत संसार के अंदर शरीर शिरी, शरीर पैदा नहीं किया जोत ने जी शरीर पैदा हुक्म से करती है जी जब हुक्म होता है जी बेटल है हुक्म जी इधर बेटल उधर बेटल बेटल बिना संसार नहीं जी जी थान थरंतर नामा परवे परवे पूर्व रहो तू सर्व में ही जी थान थर नामा प्रणव जी नामा प्रवण करता है थान्तर जहां भी देख लो जी थान के हर एक थान के अंदर थनंतर के अंदर जी नामा प्रणव पूर पूरा कर रहा है जी वो तो पूरा करना क्या है अंदरला ब्रह्म है ला ब्रह्म है जी दोनों को मिला के पूरा करना दोनों मिलके पूरे हैं वरना ये भी आधा वो भी आधा है जी जी दोनों मिलकर के आए पूरे जी पूरा हो गया जी पूरा हो गया एक हो गया जी पू रहे तू सर्व जी ये जो गुरुवाणी है ये हुक्म का ही व्याख्यान है जो हुक्म भक्तों ने पीछे सुना जी उसी का व्याख्यान किया हुआ अगर एक खुद से वो एक जो है चित्त है वो खुद से एक नहीं हो सकता जी जो ये बुद्धि हमारे पास अभी है ना जी ये बुद्धि मन को जीतने में सक्षम नहीं है जी ये तो मन के पीछे लगी हुई है जैसा मन कहता है उसके पीछे पीछे लगी हुई है बिल्कुल ये जो हुकम का भक्तों ने वाणी लिखी है जी ये उस पर काबू पा सकती है ये बुद्धि लेनी है भक्तों की बुद्धि लेनी है भक्तों की अकल लेनी है जी समझ लेनी है हमने जी जी फिर वो काबू अगर पू रहे हो तो सर्व है वो कौन कर रहा है वो कर रहा है हुक्म जी ये हुक्म का जी गुरबाणी जो की इसीलिए वो हमसे जुटवाना चाहते हैं कहते हैं ठीक है हमने गुरबाणी से आगे जाना है जी ये बात सत्य है जी इससे हमने आगे जाना है ये गुरबाणी है जी वाणी नहीं है ये बिल्कुल बाणी होती है जो हमें डायरेक्ट तुर्की वाणी जिसको कहा है शब्द गुरु जिसको कहा हमने जुड़ना उसके साथ है जी लेकिन मार्ग ये है रास्ता ये है वहां तक जाने का जी जी वो हमसे छुड़वाने इसलिए चाहते हैं ताकि फिर वो अपनी मन मर्जी करते रहे जी अब देखो यहाँ नामदेव जी की बाणी से पकड़ा जी कि वो चोरी कर रहे हैं जी एक बात अब जो समझदार होगा जिसकी बुद्धि में आएगी बात अकल में आएगी बात वो छोड़ेगा कि हाँ यार साखी झूठी है जी शब्द भी है जो कहते हैं दूध पिए भक्ति करके या नाम में हर का दर्शन वो आएगा शब्द आगे जी वहाँ पे दूध क्या है गाय क्या है वो अर्थ करेंगे वो भी व्याख्या करेंगे जी लेकिन यहाँ तो मना कर रहा है वो ये शब्द क्यों नहीं पड़ा जी जी तो इसीलिए वो हमसे छुड़वाना चाहते हैं, ताकि कोई जो बीच में पत्थर बन रहा है ना रोक रहा है उनको जी वो पीछे हट जाए वो बीच में न आए जी तो गुरबानी एक बार छोड़ दी फिर तो, तो वो अपनी मन करेंगे बिल्कुल गुरबानियों से ही हम उनको रोक सकते हैं कि भाई ये यहाँ पे गलत बोल रहे ये देखो भक्त जी ने क्या लिख रखा है जी सभी को साथ लेके नहीं चलना कोई समझदार व्यक्ति हो जो चलना चाहता है जी जी हम वो एक दो ही काफी है जी नानक जी ने पूरी दुनिया का भ्रमण किया जी कितने जुड़े उनके साथ एक जी काफी था उनके लिए जी जी इसीलिए एक आधी कोई चल पड़े वो बहुत है बिल्कुल इस मार्ग पे ज्यादा चलते नहीं है वाणी का ही भक्तों का ही प्रमाण है जी है ना ही करे जी ही गुरु की मत कोई बिरला चल है गुरु की है ना जो परमेश्वर की माता दी हुई इस पे कोई बिरला ही चलता है जी बस वो ही काफी है जी तो इसीलिए ये छुड़वाना चाहते हैं वाणी आम से बिल्कुल जी जैसे ना जब आदमी ना मर जाता है ना जी, तो हम बोल देते हैं कि पूरा हो गया जी वो पैदा भी अधूरा हुआ सारा जीवन अधूरा रहा तो मरने के बाद स्टैंप लगा देते हैं कि पूरा हो गया जी पूरा तो जी, जीवित जीवित होना था पूरा तो जीते जी हो सकता है जी मरने के बाद तो मनमुख भी जी गुरमुख भी जी जाके जोत ने तो जो भी मिल है बिल्कुल लेकिन उसको दोबारा आना पड़ेगा क्योंकि वो नशे की हालत में गया है जी वो माया का नशा साथ लेके गया है बिल्कुल इसको क्या ना बोलना जाना है माया मद जी माया के नशे में गया वो तो जी जी माया का नशा उतार के जाना है यहीं पे वहाँ होश जाना है वहां पे होश में जाना है जी तो होश में जाना और बात है बेहोशी की हालत में जाना और बात है जी जी <laughs> खालसा जी यहाँ पे तो भगत जी ने सब कुछ काट दिया जैसे जो लोग गंगा में स्नान करते हैं यही तो बात है तो जो एक बहुत बड़ी सी ना एक बनाई हुई है मूर्ति एक पंथ में तो जो सब कुछ ही तो काट रहे हैं भगत जी यही तो बात है अब उन्होंने तो सारा कुछ काट दिया ये तो एक व्यक्ति को बैठाते और दूध से नहलाते हैं जी वो हैं दूध जूठा है जी पानी डालते हैं वो कहते हैं पानी मछली ने गंदा कर दिया जी एक नहीं रविदास जी ने भी यही बात की है जी फूल पवर जी जल मीन बगा जी जल मीन ने मछली ने गंदा कर दिया जी फूल भवरे ने गंदा कर दिया तो उसी फूल को के सिर के ऊपर तो जे आरती करवाते हैं ये आरती करवाते हैं और करते हैं। वाणी की समझ नहीं है ना भक्तों ने क्या कहा है पता ही नहीं है पंडित पीछे चेले पंडित के हैं ना जी इनको तो लगता है ये दसम कहते हैं चाहत महाकाल को मारो ये महाकाल को मार जाते चाहते जी। महाकाल है सत्य जी सत्य को खत्म करना चाहते हैं सत्य खत्म नहीं होता सत्य को खत्म करने वाला संसार खत्म हो गया सत्य खत्म नहीं होता जी ना होगा जी ये तो हर जुग-जुग भगत जुग तो पाया जी ताज रखदा है राम राम तो राजी। होते, ही रहे होते रहे होते रहेंगे बिल्कुल होते आए होते ही रहेंगे जी कल था एक दिन मैं ना एक वीडियो देख रहा था जहाँ गुरु है बार बन के बैठा हुआ पहले तो वो शरीर को दही बोलता था और नाम दही है बोलता था जी अभी उसने भी देही को कपड़ा बोलना शुरू कर दिया शरीर को अच्छा कपड़ा बोलना तो शुरू कर दिया लेकिन फिर भी आरती करवा रहा है भाई तो कपड़े की आर... क्यों करवा रहा है आ, ए, एक कमाल की बात और आपको जी उसके और सत्संग निकाल के सुनना जी जहाँ पे व्याख्या की होगी ना नाम की जी वहाँ पे कह रखा हो कह रखा होगा नाम तेरो दीबा नाम तेरो आरती तेरा नाम ही आरती है जी आरती कहती है नाम की है जी लेकिन करो मेरी जी तू तो कपड़ा है भाई तो ही नहीं किसी को जी तू खुद की करवा क्यों रहा है थी यार की उसकी जी जो मन बुद्धि से परे है बिल्कुल यही कहते हैं कि वो मन और बुद्धि से परे है अपनी बुद्धि से समझ में नहीं आता जी इसीलिए तो बुद्धि लेनी है भक्तों की बुद्धि क्यों लेनी है हमने उनकी समझ क्यों लेनी है जी जी आर करो स्वामी के द्वारा दीजे बुद्ध बेका जी तो बुद्ध करनी है हमने फिर बात पकड़ में आती है और ये होगी भक्तों की बुद्धि से जी जो भक्तों ने समझ ली है जी फिर हम वहां तक पहुंचते हैं जी तक जी जी, जी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह वाहिगुरु जी का खालसा जी वाहिगुरु जी की फतेह